नमस्कार साथियों। देखिए दोस्तों, बात करेंगे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड द्वारा आयोजित स्टेनोग्राफर भर्ती एग्जाम के बारे में। आप सभी को पता है, एग्जाम 21 मार्च 2021 को हुआ था। और देखिए क्या अपडेट न्यूज है। आज का प्रेस नोट है 13 अक्टूबर 2021 विज्ञप्ति। आप सभी को पता है, स्टेनो टाइपिंग टेस्ट है वो 29 अक्टूबर से 31 अक्टूबर को होगा। उससे संबंधित ये प्रेस नोट है। बोर्ड द्वारा शीघ्र लिपिक स्वीकृति भर्ती परीक्षा 2018 की फेज सेकेंड की अंग्रेजी हिंदी अशु लिपि परीक्षण है, शॉर्ट हैंड टेस्ट है हिंदी इंग्लिश का, वो 29 से 31 अक्टूबर तक आयोजित होगा। तो ऑनलाइन परीक्षा के संबंध में विस्तृत दिशा निर्देश बोर्ड की वेबसाइट है उस पर दे रखी है। परीक्षा है तो मॉक टेस्ट का लिंक दिनांक 14/10/2021 से बोर्ड की वेबसाइट पर उपलब्ध रहेगा, जिसका व्यक्ति आवश्यक रूप से ट्रायल कर लेगा। इस बार हिंदी या इंग्लिश दोनों में से एक भाषा का चयन करना है। समय समय पर आपको अपडेट न्यूज़ मिलती रहती है, तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब मान के चलिएगा 100% वास्तविक न्यूज़ ही मिलेगी, कोई भी फर्जी या बेकार न्यूज़ इस चैनल के माध्यम से नहीं मिलेगी। जैसे ही मेरे पास कोई अपडेट न्यूज़ आती है, तुरंत वीडियो के माध्यम से बता दी जाती है। ये देखिए, प्रति तरह अंग्रेजी हिंदी अशुलिपि परीक्षण है। उपयुक्त कंप्यूटर एप्लीकेशन ई मित्र के माध्यम से अथवा स्वयं की SSO ID पर उपलब्ध शीघ्र लिपिक स्वीकृति भर्ती परीक्षा एडमिट कार्ड सेक्शन पर जाके ऑनलाइन दिनांक 22/10/2021 से जमा करवा के अपना इलेक्ट्रॉनिक प्रवेश पत्र डाउनलोड कर सकते हो। शुल्क जमा नहीं कराने की स्थिति में अभ्यर्थी अपना ई प्रवेश पत्र डाउनलोड नहीं कर सकेंगे। वही अभ्यर्थी डाउनलोड कर सकता है तो शुल्क जमा करेगा। शुल्क की जो राशि है 450 रुपये है जनरल और OBC के लिए, 350 रुपये है और अनुसूचित जनजाति जाति के लिए 250 रुपये। 3 प्रकार के शुल्क रखे गए हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।